अगर आप राजस्थान में दौसा, बांदीकुई, करौली, धौलपुर या मकराना, किशनगढ़, नागौर इन जगह से हैं या यहाँ फ्रिक्वेंट ट्रेवल करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि यहाँ की हवा आपके लंग्स को कितना डैमेज कर रही है ये आपको अंदाजा भी नहीं होगा। राजस्थान के कुछ एरियाज में फाइन डस्ट या सिलिका पार्टिकल्स कुछ ज्यादा होते हैं, खासतौर से उन एरियाज में जहाँ स्टोन माइंस है या स्टोन का काम होता है। जब हम इस डस्टी माहौल में सांस लेते हैं तो ये जो सिलिका पार्टिकल्स हैं लंग्स के आखिरी कोने तक जाके वहाँ कुछ माइक्रो स्कार्स या छोटे जख्म बना देते हैं, जिससे मरीज को खांसी और सांस लेने में तकलीफ होती है। लोग इसे मौसम का असर समझ के कफ सिरप पीते रहते हैं, लेकिन ये लंग डैमेज या सिलिकोसिस का साइन हो सकता है। यदि आप भी ऐसे एरिया से एक्सपोज्ड हैं और आपको लंबी खांसी है, सांस लेने में तकलीफ है, छाती में जकड़न है या छाती में दर्द है तो अपने डॉक्टर से संपर्क करके सिलिकोसिस को रूल आउट कराएं।